तो यहाँ से कुछ इस प्रकार का एप्लीकेशन आएगा। तो यहाँ से आपको पहले वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। पहले वाले वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। नीचे को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखिए बहुत सारी नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट आ रही हैं। तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये देखिए कितने सारे आ गए। इसको हम चलाकर भी देख लेंगे। ये देखिए बहुत सारी हैं। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं, जो आपको चाहिए यहाँ पर सर्च वाले पे सर्च करके ओके कर देंगे। तो यहाँ से हम एक नो कॉपीराइट म्यूजिक डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। देखिए साइड पे